मॉर्निंग क्लास क्लास एज वी नो दैट वी आर गोइंग थ्रू चैप्टर टू फ्रॉम द विस्तार्स एंड द टाइटल ऑफ द चैप्टर इज द टाइगर किंग. चिल्ड्रन दिस चैप्टर इज रिटन बाई Kalki and in this chapter the author tells us that the Maharaja of Pratavantapuram is the hero of this story. He is known as the Tiger King and he was also given so many titles. We have already read 4 parts of this chapter. Today we shall go through the 5th part of this chapter. In the previous lecture we have read that within the duration of 10 years, previous lecture mein hum log pad chuke hain ki 10 varshon ke dauran Pratavantapuram ke maharaja ne 70 tigers maar diye. He became successful in killing 70 tigers. Still, 30 tigers were more to be needed to complete his mission of 100. Okay, students, अभी भी 30 tigers उसके मिशन को पूरा करने के लिए चाहिए थे. तो महाराजा ने एक दिन अपने दीवार को बुलाया and he said to the Diwan that he had decided to get married. देखिए उसने दीवान से कहा कि उसने विवाह करने का निश्चय किया है. तो महाराजा ने दीवान से ये भी कहा कि पहले वो स्टेटिस्टिक्स लगाए कि किस राज्य में सबसे ज़्यादा टाइगर पॉपुलेशन है और उसके बाद यदि उस राज्य के राजा की बेटी है तो वो उससे विवाह करेगा. ही वुड लाइक टू मैरी ए गर्ल ऑफ द स्टेट विद ए लार्ज नंबर ऑफ टाइगर पॉपुलेशन. तो फाइनली द दीवान फाउंड आउट सच ए किंगडम सच ए स्टेट एंड महाराजा जंग जंग बहादुर got married and Maharaja killed 5 or 6 tigers each time whenever he visited his father-in-law's kingdom. देखिए अंत में महाराजा ने उस स्टेट के राजा की बेटी से विवाह कर लिया जहाँ पर टाइगर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा थी. तो देखिए जब भी राजा अपने फादर इन लॉ के किंगडम में जाता था 5 or 6 टाइगर्स मार गिराता था और इस तरह से 99 टाइगर्स वर किल्ड बाय द महाराजा. इस तरह से महाराजा ने 99 टाइगर्स मार गिराए. तो स्टिल 1 टाइगर वाज लेफ्ट टू कंप्लीट हिज मिशन. ओके स्टूडेंट्स, so now we are going to start 5th part of this chapter. The Maharaja's anxiety reached a fever pitch when there remained just 1 tiger to achieve his tally of 100. अब देखिए महाराजा की चिंता चरम सीमा पर पहुंच गई. महाराजा became very much worried when only 1 tiger remained to complete his mission. टू अचीव हिज टैली ऑफ 100. महाराजा बहुत अधिक चिंतित हो गए जब 100 की 100 की संख्या पूरा करने के लिए केवल एक टाइगर शेष रह गया. ही हैड दिस वन थॉट ड्यूरिंग द डे एंड द सेम ड्रीम एट नाइट. देखिए ड्यूरिंग द डे ही केप्ट ऑन थिंकिंग अबाउट इट. दिन के दौरान राजा के मन में ये विचार आता था एंड द सेम ड्रीम ही हैड एट द टाइम ऑफ नाइट. और रात्रि में भी यही सपना आता था.
how he would be able to complete his mission, tally of 100. By this time, the tiger farms had run dry, even in his father-in-law's kingdom. और अब तक उसके father-in-law के kingdom में भी, उसके father-in-law के राज्य में भी tiger population समाप्त हो गई. Tiger population also came to an end, even in his father-in-law's kingdom. It became impossible to locate tigers anywhere. It was really very impossible to find even a single tiger anywhere in the kingdom. Yet, only one more was needed. केवल एक tiger की और आवश्यकता थी. If he could kill just that one single beast, the Maharaja would have no fears left. So if the Maharaja would be able to kill only one more tiger, so there would be no any kind of fear or danger will be there in his life. अगर महाराजा केवल एक टाइगर और मार गिराए तो उनकी जो 100 की टैली है वो कंप्लीट हो जाएगी और उनके जीवन में कोई भी खतरा या डर नहीं रहेगा. He could give up tiger hunting altogether, and he decided that he would also give up tiger hunting forever. और महाराजा ने ये भी डिसाइड किया कि 100 की टैली कंप्लीट करने के बाद वो टाइगर हंटिंग हमेशा के लिए छोड़ देते हैं. ओके स्टूडेंट्स, बट ही हैड टू बी एक्सट्रीमली केयरफुल विद दैट लास्ट टाइगर. बट एज द चीफ एस्ट्रोलॉजर हैड ऑलरेडी वार्न्ड हिम दैट ही हैड टू बी एक्सट्रीमली केयरफुल विद द लास्ट टाइगर 100 टाइगर. What had the late chief astrologer said? देखिए, जैसा कि chief astrologer ने कहा था, जो कि अब नहीं था, chief astrologer was now no more. तो whatever was said by the chief astrologer, जो उस chief astrologer ने कहा था कि राजा को 100 tiger से बहुत सावधान रहना होगा. Even after killing 99 tigers, द महाराजा शुड बी बियर ऑफ द 100. 99 टाइगर्स को मारने के बाद महाराजा को 100 टाइगर्स से बहुत सावधान रहना पड़ेगा. ट्रू है ना? इट इज क्वाइट ट्रू. द टाइगर वाज ए सेवेज बीस्ट आफ्टर ऑल. आफ्टर ऑल द टाइगर वाज ए सेवेज बीस्ट, क्रूअल बीस्ट. ये बात सच है कि टाइगर एक बर्बर जानवर होता है. वन हैड टू बी वेरी ऑफ इट. अ पर्सन हैड टू बी वेरी केयरफुल ऑफ इट. एक व्यक्ति को उससे बहुत केयरफुल रहना चाहिए, सावधान रहना चाहिए. बट वेयर वाज द 100 टाइगर टू बी फाउंड. बट द क्वेश्चन अराइजेज हेयर कि वेयर वाज दैट 100 टाइगर टू बी फाउंड. लेकिन अब प्रश्न ये था कि वो 100 टाइगर, 100 टाइगर कहाँ पाया जाए, कहाँ ढूंढा जाए, जिससे कि राजा का मिशन पूरा हो सके. इट सीम्ड इजियर टू फाइंड टाइगर्स मिल्क देन ए लाइव टाइगर. अब देखिए, अगेन द ऑथर होल्ड्स ए सटायर हेयर. फिर देखिए, ऑथर यहाँ पर व्यंग करता हुआ कहता है कि ऐसा लगता था कि इट वॉज easier to find tiger's milk than a live tiger. कि टाइगर के दूध का मिलना जीवित टाइगर के मिलने से कहीं आसान है. ओके स्टूडेंट्स, दस द महाराजा वाज संक इन ग्लूम. इन दिस वे द महाराजा बिकेम वेरी मच वरी हाउ ही वुड बी एबल टू फाइंड आउट द लास्ट वन, द लास्ट टाइगर. बट सून केम द हैप्पी न्यूज विच डिस्पेल्ड दैट ग्लूम. बट सून ए हैप्पी न्यूज केम देयर दैट डिस्पेल्ड द सैडनेस ऑफ द महाराजा.
लेकिन जल्दी ही एक खुशी से भरा हुआ समाचार आया जिससे कि महाराजा की उदासी दूर हुई। इन हिज ओन स्टेट शी बिगेन टू डिसअपीयर फ्रीक्वेंटली फ्रॉम ए हिज साइड प्लेस। अब देखिए राजा के खुद के स्टेट में पहाड़ी के पास बसे गांव में से शीप भेड़ें गायब होना शुरू हो गई। जब भेड़ें गायब होना शुरू हो गई तो इट वॉज असर्टेन दैट द टाइगर वॉज समवेयर देयर। दैट वॉज द ओनली रीजन द शीप स्टार्टेड डिसअपीयरिंग फ्रॉम द प्लेस। इट वॉज फर्स्ट असर्टेन दैट दिस वॉज नॉट द वर्क ऑफ खादर मियाँ साहेब और वीरा स्वामी नायकर, बोथ फेम्ड फॉर देयर एबिलिटी टू सॉल्व सी होल। देखिए पहले तो ये माना गया, असर्टेन किया गया कि ये खादर मियाँ साहेब या वीरा स्वामी नायकर का काम तो नहीं था, बिकॉज दीज टू पर्सन्स वर फेमस फॉर देयर एबिलिटी टू सॉल्व सी होल, क्योंकि उसके राज में ये जो दोनों लोग थे जिनका नाम खादर मियाँ साहेब था, वीरा स्वामी नायकर था, ये दोनों ही पूरी भेड़ को निगल जाने के लिए विख्यात थे। दे वर फेमस फॉर देयर एबिलिटी टू सॉल्व अप द शीप होल। श्योरली ए टाइगर वॉज एट वर्क, निश्चित रूप से इट वॉज द वर्क ऑफ ए टाइगर। द विलेजर्स रैन टू इन्फॉर्म द महाराजा। अब देखिए विलेजर्स महाराजा को इन्फॉर्म करने के लिए दौड़े। द विलेजर्स एट वंस रैन टू इन्फॉर्म द महाराजा अबाउट इट दैट द शीप स्टार्टेड डिसअपीयरिंग फ्रॉम द विलेज साइड। When the villagers came to the Maharaja, so the Maharaja announced a 3-year exemption from all taxes for that village. तो देखिए महाराजा ने खुशी होकर उस गांव के 3 वर्ष तक के लिए सारे टैक्सेस माफ कर दिए। He announced a 3-year exemption from all taxes for that village because he became very much pleased with the news that was given to him by the villagers and set out on the hunt at once. और तुरंत ही टाइगर हंट पर निकल पड़े। He at once set out for the hunt of this last one, only this last beast, last tiger. The tiger was not easily found, लेकिन टाइगर आसानी से नहीं पाया गया। It seemed as if it had wantonly hid itself in order to flout the Maharaja's will, and it appeared that the tiger himself hid in order to complete the Maharaja's will, the Maharaja's mission. और ऐसा प्रतीत होता था मानो महाराजा की इच्छा का मजाक बनाने के लिए टाइगर ने अपने आप को जानबूझकर छुपा लिया हो। द महाराजा वाज यूपली डिटरमाइंड। देखिए ऑन द अदर साइड वी नो दैट द महाराजा वाज वेरी ऑब्स्टिनेट एंड डिटरमाइंड, और दूसरी तरफ महाराजा भी बिल्कुल दृढ़ निश्चय था, ऑब्स्टिनेट था। He refused to leave the forest until the tiger was found. देखिए उसने फॉरेस्ट से तब तक जाने को मना कर दिया जब तक कि वो टाइगर नहीं मिल जाता। As the days passed, जैसे जैसे दिन बीतते गए, the Maharaja's fury and obstinacy mounted alarmingly. तो देखिए महाराजा की जो क्रोध था और जो उसकी obstinacy थी, उसका जो जिद थी, माउंटेड अलार्मिंगली, वो बहुत ज़्यादा बढ़ती गई। मैनी ऑफिसर्स लॉस्ट देयर जॉब्स। तो एज ए रिजल्ट
मैनी ऑफिसर्स हैड टू लूज देयर जॉब्स, और परिणाम ये हुआ कि बहुत से ऑफिसर्स को, अधिकारियों को अपनी नौकरी खोनी पड़ी। ओके स्टूडेंट्स, वन डे व्हेन हिज रेज वाज एट इट्स हाइट, अब देखिए एक दिन जब उसका क्रोध बहुत ज़्यादा बढ़ गया, तो द महाराजा कॉल्ड द दीवान एंड ऑर्डर्ड हिम टू डबल द लैंड टैक्स फोर्थविथ। तो महाराजा ने दीवान को बुलाया और आदेश दिया कि तुरंत जो जमीन का टैक्स था, जो लैंड टैक्स था, उसे डबल कर दिया जाए। द पीपल विल बिकम डिसकंटेंटेड, देन आवर स्टेट टू विल फॉल ए प्रे टू द इंडियन नेशनल कांग्रेस। अब देखिए दीवान ने कहा, दीवान सैदुद्दीन महाराजा, अब देखिए दीवान ने महाराजा को समझाने के लिए कहा, हे महाराजा, अगर आप ऐसा करेंगे तो द पीपल विल बिकम डिसकंटेंटेड, लोग असंतुष्ट हो जाएंगे और जो हमारी स्टेट है वो भी इंडियन नेशनल कांग्रेस की शिकार हो जाएगी। इन दैट केस यू मे रिजाइन फ्रॉम योर पोस्ट, सेड द किंग। अब देखिए द किंग ऑल्सो सेड टू द दीवान, अब राजा ने दीवान से भी कहा, महाराजा ऑफ पंचमपुरम सेड टू द दीवान, बोले अगर ऐसा है इस केस में आप अपनी पोस्ट से रिजाइन कर दें। इन दैट केस यू मे रिजाइन फ्रॉम योर पोस्ट, तुम भी अपनी पोस्ट से रिजाइन कर सकते हो। मीनिंग देयर बाई द दीवान वाज ऑल्सो इन डेंजर ऑफ लूजिंग हिज जॉब। ओके स्टूडेंट्स, सो दैट्स ऑल इन दिस लेक्चर। We shall go through the next lecture in the next video. Thank you.